अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि यूँ तो हिचकी छोटा सा मर्ज़ है, लेकिन बहुत तकलीफ़देह है। हिचकी इंसान को नफसियाती तौर पर परेशान कर देती है। इस वीडियो में मैं आपको हिचकी ख़त्म करने का एक तरीका बताऊँगी। काली मिर्च 5 अदद, मगज़ बादाम शूरी 5 अदद, शक्कर 10 ग्राम। काली मिर्च और मगज़ बादाम को ब्लेंडर में पानी डालकर पीस लें और फिर शक्कर मिक्स कर लें। जब भी हिचकी लगे इस चटनी को चाट लें, इंशाल्लाह हिचकी फ़ौरन बंद हो जाएगी। और मेरी मज़ीद अच्छी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपना ख्याल रखें। खुदा हाफ़िज़।